तो आज हम लोग को इतना सारा चक्का वाला ट्रक देखने को मिलेगा, हम लोग कभी सोचे भी नहीं। तो चलिए बताते हैं शुरू से। तो आज रात में हम लोग अपना शहर रामानुजगंज में निकल जाते हैं घूमने के लिए। तो ये है हमारे शहर रामानुजगंज का नाइट का नजारा। तो हम लोग घूमते घूमते निकल पड़ते हैं रिंग रोड और हम लोग को देखने को मिल जाता है बहुत सारा चक्का वाला ट्रक देखने के बाद हम लोग सीधा निकल पड़ते हैं घर की ओर। अगर आप लोग को हमारा ब्लॉग पसंद आया हो तो लाइक शेयर और फॉलो करना नहीं भूलिएगा। आपका अपना MS ब्लॉग।